मुन्ना जाओ जरा ये पासबुक प्रिंट करके लेके आओ। हाँ, पढ़ाई तुझे आती नहीं है, दिन भर सिर्फ मोबाइल मोबाइल लेके बैठा है, कुछ काम घर का बोल दिया। हाँ, हो गया प्रिंट। ये मिक्सर रिपेयर करके लेके आओ। अभी तो आया हूँ मैं। दिन भर एक काम दिन भर करके लगा तूने आपको मुझे बात लगेगा। अरे मुन्ना ये लूज हो गया, 11 नंबर का पाना देना। 11 नंबर का पाना इसमें से कौन सा है? अरे ये रहा 11 नंबर का पाना, पकड़ देना। हाँ। ये स्क्रू ड्राइवर है, पकड़। ये रही पकड़। एक काम ढंग से कर। धीरे धीरे धीरे। अरे ठीक से दिखाओ।